Students, welcome to the online classes. My name is Shobha Miss from Kids Paradise Public School. So student, today we are going to English test. So take out your English copy. आज मैं आपकी इंग्लिश के टेस्ट लूँगी। जैसा कि कल की वीडियो में मैंने बताया था कि मैं साउंड ऑफ ए लूँगी। होप आप लोगों ने इसे लर्न कर लिया हो। तो आप लोग देखिए क्या क्या करना है। सबसे पहले आप लोग कॉपी को निकाल के इंग्लिश कॉपी में ही टेस्ट दोगे आप लोग, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को CW लिखना है, डेट लिखना है, टेस्ट लिखना है, साउंड ऑफ ए, ठीक है। तो आप लोगों को साउंड ऑफ ए 10 है, तो पहले नंबरिंग आप लोग दे दोगे। अगर यहाँ आपका मेरा तो 8 तक ही हो रहा है ना, तो अगर आप लोग का 10 तक होगा तो आप लोग 10 तक दोगे। अगर नहीं अटता है तो फिर यहाँ पे आप लोग राइट करोगे, ठीक है। तो इस टाइप से करोगे। नंबर 1 इस तरह से करोगे, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से टेस्ट दोगे साउंड ऑफ ए। ओके स्टूडेंट्स, आप लोग अभी CW इसे कर लो जल्दी से, और करके फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना अपना नाम लिख के कि आप लोगों ने टेस्ट कंप्लीट कर लिया हो। और अपने पेरेंट्स से चेक करवाना कौन सा राइट, पेरेंट्स या ट्यूशन टीचर से जो कौन सा राइट है कौन सा रॉन्ग है। 10 मार्क्स का है, 1 रॉन्ग होता तो 1 मार्क्स कट जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। और आप लोगों का HW है ये, ठीक है। रिवीजन राइट 2 लेटर्स वर्ड्स, आप लोगों को रिवीजन करना है 2 लेटर वर्ड्स को। ओके स्टूडेंट्स, क्योंकि आप लोगों का यूनिट टेस्ट 20 मार्क्स का स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग क्या करोगे कि जितने मैंने ऑनलाइन क्लासेस में बताया है शुरू से अंत तक, जून तक के सिलेबस को आप लोगों को जल्दी से लर्न करना है, राइट करना है। 20 मार्क्स का टेस्ट होगा आप लोगों का। ओके, तो अभी से आप लोग प्रैक्टिस में लग जाइए। और पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि बच्चे की हेल्प कीजिए, उसे यूट्यूब पे ये क्लास UKG के बच्चे को दिखाइए कि कौन कौन सा मैंने करवाया है, क्योंकि उसी बीच मैं 20 मार्क्स का यूनिट टेस्ट लूँगी। ओके, और आप लोग जब मैं यूनिट टेस्ट लूँगी तो आप लोग बगल में बैठ के बच्चे को देखोगे, ठीक है। ओके, तो आप लोग जल्द से जल्द यूनिट टेस्ट की तैयारी कर लीजिए। और अभी आप लोग फ़िलहाल क्या करोगे, टेस्ट दोगे साउंड ऑफ ए। थैंक यू।